subscribe Tag TV YouTube channel and press the notification button. मेरा आप सभी से, सभी आदरणीय मुख्यमंत्री जी से, सभी यहां इस मीटिंग में, वर्चुअल मीटिंग में उपस्थित आप सभी से आग्रह है कि हम खड़े होकर के 2 मिनट मौन रख करके इन वीर सपूतों को पहले श्रद्धांजलि देंगे, उसके बाद आज जो हमने हमारी मीटिंग तय की है उस मीटिंग को आगे बढ़ाएंगे। हम अपने देश की अखंडता और संप्रभुता के साथ समझौता भी नहीं करते हैं। जब भी समय आया है, हमने देश की अखंडता और संप्रभुता की रक्षा करने में अपनी शक्ति का प्रदर्शन किया है, अपनी क्षमताओं को साबित किया है। त्याग और तितिक्षा हमारे राष्ट्रीय चरित्र का हिस्सा है, लेकिन साथ ही विक्रम और वीरता भी उतना ही हमारे देश के चरित्र का हिस्सा है। मैं देश को भरोसा दिलाना चाहता हूं, हमारे जवानों का बलिदान व्यर्थ नहीं जाएगा। हमारे लिए भारत की अखंडता और संप्रभुता सर्वोच्च है और इसकी रक्षा करने से हमें कोई भी रोक नहीं सकता। इंडिया हैज लॉस्ट 20 सोल्जर्स इन अ वायलेंट क्लैश विद चाइनीज along the LAC. It is being considered as one of the worst clashes in decades. Do you think India needs to change its strategy in guarding these disputed areas?
Nitin, I think we must understand what has happened on the India-China border. And for your viewers, I would like to share my thoughts with them. You know, basically from early May of this year, what the Chinese PLA has been trying to do is it has been trying to occupy the ground position on the basis of what is its idea or its perception of the LAC. Now, obviously, we don't agree with their idea or perception of the LAC, and therefore, Indian troops in early May of this year stopped the Chinese troops from advancing. There has been a standoff, as you know, for so many days, weeks. And when there are troops from two armies which are in close proximity to each other, there is always the probability of it spiraling out of control. And unfortunately, that is what has happened on the night of 15th of June and 16th of June. This is a very serious situation because, as you rightly said, for the first time in almost 35 to 40 years, there have been deaths of troops on both sides. And I think this is a very serious situation. I think India will have to make a reappraisal of its policy towards China. And then we will have to implement a recalibrated policy, both foreign policy and defense policy towards China. Sir, this clash has happened when the de-escalation talks were on and senior commanders from both sides were talking. How do you think that this clash will change the things between India and China? No, I think the fact that there are soldiers who have died on both sides, and I want to mention this, that, you know, even the PLA for the first time in almost four decades is suffering deaths of its soldiers in fights in a clash with other countries. So this is a new thing for the PLA also. So this is a serious situation. परसों रात जो गालवान वैली में हुआ है वो एक बहुत ही सिग्निफिकेंट इंसिडेंट है. वो एक बिल्कुल नई सीमा रेखा उसने पार कर दी है, एक नई सिचुएशन क्रिएट की है. हमारे एक कर्नल और 20 जवान बेचारे शहीद हो चुके हैं. एक कर्नल 20 जवान, ये बहुत बड़ा आंकड़ा है और इट कैनॉट बी टेकन लाइटली. चीन के साथ बातचीत हो चुकी थी, कोर कमांडर के दर्जे पे बातचीत हो चुकी थी, डिसएंगेजमेंट चल रही थी. ये तो शरिया धोखा है और हमारी फॉरेन मिनिस्ट्री का इसको बड़े आसानी के लहजे में कह देना कि साहब ये अवॉइडेबल था, मतलब कि एक कर्नल 20 जवान मर गए, वह ऐसे ही चलता है साहब, अवॉइडेबल था. ये तो बहुत चुभी है ये बात, हम खासकर भूतपूर्व सैनिकों को बहुत चुभी. अब क्या आगे क्या करना चाहिए? अब हमको चीन को एक बहुत साफ बहुत कड़ी चेतावनी देनी होगी कि साहब ये धक्का मुक्की का दौर जो कि इतना घातक हो गया है अब ये नहीं चलेगा. दोनों आर्म्ड फोर्सेस है, कोई लाठी वाली फौज नहीं है. अब अगर आपने इस तरह की हरकत करी तो भारत की फौज को फायर खोलना चाहिए, खाए फायर खोलना पड़ेगा. On the night of June the 15th, at the Galwan Valley area, at the China-India border, Indian troops again crossed the line of actual control for illegal activities and deliberately launched provocations and attacks, which led to fierce physical confrontations and resulted in casualties. The sovereignty of the Galwan Valley area has always belonged to China. The Indian border troops flip-flopped and seriously violated our
bilateral protocols on border-related issues and the consensus of our commander-level talks, which severely undermined our military-to-military relations and the feelings of our two peoples. We ask India to strictly discipline its frontline troops, stop all infringing and provocative activity at once, and work with China and come back to the right track of resolving the differences through dialogue and talks. And regarding the specifics, the two sides' border troops are now jointly dealing with the relevant matters on the ground. चीन की सीमा पर हमारे 20 वीर सैनिकों की शहादत ने पूरे देश की अंतरात्मा को हिलाकर रख दिया है। मैं इन सभी बहादुर शहीदों को श्रद्धा के साथ नमन करते हुए दिल की गहराई से श्रद्धांजलि देती हूँ, साथ ही प्रार्थना करती हूँ कि उनके परिवारों को यह दुख सहने की शक्ति दे। आप सब जानते हैं कि पिछले 1.5 महीने से चीन की सेना ने लद्दाख में भारतीय सीमा में घुसपैठ की है। आज जब देश में इस घटना को लेकर भारी आक्रोश है, तो प्रधानमंत्री को सामने आकर देश को सच्चाई बतानी चाहिए कि चीन ने हमारी सरजमी पर कब्जा कैसे किया और 20 सैनिकों की शहादत क्यों हुई, मौके पर आज की स्थिति क्या है, क्या हमारे सैन्य अधिकारी या सैनिक अभी भी लापता है, हमारे कितने सैन्य अधिकारी और सैनिक गंभीर रूप से घायल हैं, चीन ने हमारे कितने हिस्से पर और कहां कहां कब्जा कर रखा है। बेसिकली ये मिसनॉमर है, इट्स नॉट ए हॉस्पिटल, इट्स ए कोविड केयर सेंटर। ये एक बिल्डिंग थी, इनकी स्टाफ बिल्डिंग, विच आर्मी हैज़ डेडिकेटेड टू फॉर ट्रीटमेंट ऑफ कोविड पेशेंट्स। तो हमने यहाँ पे एस्टेब्लिश किया है विद द ऑजिस ऑफ डायरेक्टरेट ऑफ हेल्थ सर्विसेज श्रीनगर। तो हमने यहाँ इंफ्रास्ट्रक्चर इनका है, बाकी सामान जो है, बेडिंग है, इंस्ट्रूमेंट्स हैं, इक्विपमेंट है, इट इज पीपीई किट्स है, लॉजिस्टिक सपोर्ट है, वो मेडिसिन वगैरह वो हमने प्रोवाइड किए हैं। तो सर अभी कितने पॉजिटिव यहाँ पे हैं? हाँ, हमारे पास इस वक्त 42 पॉजिटिव केसेस हैं एज ऑफ नाउ। 42 तो पूरा इनको केयर किया जाता है, कैसे आप उनको केयर कर रहे हैं? इनको दे आर अंडर आइसोलेशन, वो अपने अपने बेड्स उनके अलॉटेड हैं,
एरिया पूरा डिमार्केटेड है, आपने वो खुद देख लिया, यू कैन हैव अ राउंड ऑल्सो, जोन्स बने हुए हैं, दे आर इनसाइड द बिल्डिंग, उनको टाइम पे खाना मिल रहा है, सैनिटेशन का इंतजाम हो रहा है, उनके पीपीई किट्स, मेडिसिन, एवरीथिंग इज टेकन केयर ऑफ।